हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है जिसका नाम है हेल्दी वर्ल्ड। दोस्तों, अगर आपको खांसी हो रही है, ज़ुकाम हो रहा है या कफ़ हो रहा है या बुखार एलर्जी कुछ भी है तो आज अमरूद के पत्ते का काढ़ा कैसे बनाना है ये हम आपको बताएंगे। तो उसके लिए आप अपने को चाहिए होगा अमरूद के 5-7 पत्तियाँ, साफ़ होने चाहिए, बिल्कुल धो लिए मैंने जैसे इसे, ये देखिए। उसके बाद चाहिए अपने को हल्दी, उसके बाद काली मिर्च का पाउडर, और ये अजवाइन, ये गुड़, और लौंग, तुलसी, अदरक और इलायची। तो लौंग कितनी डालनी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और उसके लिए चाहिए होगा पानी। तो अपन चालू करते हैं अब कैसे अपने को बनाना है। तो सबसे पहले तो देखिए सबसे पहले अपन जो है पानी को गर्म करेंगे। गैस ऑन कर देते हैं। अपने आप बताता हूँ। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पे अदरक, इलायची, लौंग और ये सभी कूट लेंगे, या फिर आप पहले से इन्हें पेस्ट बना के रख सकते हैं, कूट के रख सकते हैं। तो ये कूट लेते हैं। और बाकी जो है देखिए गुड़ और बाकी सब ये अपने को ये भी चाहिए होगा, जैसे गुड़ हो गया, अजवाइन हो गया, तुलसी पत्ता हो गया, हल्दी हो गया और काली मिर्च। तो काली मिर्च का पाउडर देखिए पहले से तैयार किया हुआ है। इन सबको कूट लेंगे और कूटने के बाद इसको डालेंगे अपने जो। तो ये देखिए कूट गया सारा, अदरक, अजवाइन और लौंग, इलायची ये सब कूट लिया। अब इसको क्या करना है, इसको देखिए पानी भी उबल गया है, पानी में इसको डाल देंगे। पानी में डाल दिया। अब बाकी देखिए तुलसी पत्ते हैं ये भी डाल देंगे। तुलसी पत्ती के बाद जो है अजवाइन, अब देखिए काली मिर्च, काली मिर्च का पहले ही पाउडर बना लिया है। अब ये सभी डाल दिए। अगर इसको मीठा करना है तो गुड़ भी डाल देंगे इसमें। काढ़ा अगर मीठा अगर आपको चाहिए तो इसमें गुड़ भी डाल देंगे। और इसमें थोड़ी सी 1-2 चुटकी डाल देंगे हल्दी। हल्दी डालने के बाद इसमें डालेंगे अमरूद के पत्ते। ये अमरूद के पत्ते हैं और इनको डाल देंगे। साफ साफ लेंगे और धो के अच्छे से। ये देखिए अभी इसको उबलने देंगे थोड़ी देर। अभी अच्छे से उबल जाएगा तब इसे अपन ले लेंगे। और अमरूद के पत्तों में प्रोटीन भी होता है तो ये आंखों के लिए भी अच्छा है। खून में ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन भी बढ़ाता है ये। और बीपी, शुगर ये सभी कंट्रोल भी करता है। तो बहुत सारे फायदे हैं अमरूद के पत्ते का। तो इसको उबलने देते हैं और जब ये तैयार हो जाएगा तब हम आपको बताएंगे कि ये दिखने में कैसा लगता है। तो देखिए अब इसमें उबाल आ चुका है, मतलब ये काढ़ा जो है अपना तैयार हो चुका है। अब अपन इसको गैस बंद करेंगे और इसको अपन छान लेंगे। छान लिया। तो आपकी जैसी भी पुरानी से पुरानी खांसी है या गला खराब है तो ये, और आप वज़न कम करने के लिए भी इसे कुछ दिन, मतलब कुछ दिन छोड़ के, 1-2 दिन छोड़ के इसे पी सकते हैं। तो मैं अभी से छान लेते हैं। और ये देखिए ये बिल्कुल काढ़े वाला रंग इसमें आ चुका है। ये देखिए काढ़ा बन के तैयार है। अब इसको अपने को क्या है, आधा कप इसको, हर जो भी व्यक्ति को खांसी हो रखी है या जिसको पीना है वो आधा कप इसमें ले सकते हैं। ये देखिए ये खांसी की दवा तैयार हो चुकी है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।